आपके पास Redmi 11 है, 11X 5G है, तो उसके अंदर जब भी आप कोई फ़ोटो क्लिक करते हो, तो कुछ इस तरह से इसमें साउंड चलने लगता है या टाइमर चलने लगता है, ठीक है? तो इसके टाइमर को आप कैसे बंद कर सकते हो? बंद करने के लिए सबसे पहले तो आपको इस पे टैप कर देना होता है। यहाँ पे आपको दिख जाता है वॉच का टाइम, इस पे आपको बंद कर लेना होता है। बंद करने के बाद आप कोई भी फ़ोटो क्लिक करते हैं, तो आप देख रहे होंगे कुछ इस तरह से साउंड आ रहा, ठीक है? तो इस साउंड को भी बंद करने के लिए आप वापस यहाँ पे जाना होता है, सेटिंग में जाएँगे तो ऊपर की साइड यहाँ पे आपको दिख जाता है साउंड, शूटर साउंड सॉरी, इसको ऐसे बंद कर देना होता है। बंद करने के बाद आप कोई भी फ़ोटो क्लिक करेंगे, कोई भी साउंड नहीं आएगा। बाकी इसमें एक और सेटिंग होती है जो कि आपको देखने को मिल जाती है फ़ोटो क्लिक करने की, तो नीचे की साइड जाएँगे, यहाँ पे ये वाला ऑप्शन दिख रहा होगा वॉल्यूम बटन से फ़ोटो अगर लेनी है, तो यहाँ पे आपको चेक कर लेना होता है कि आपका किस पे है। ज़ूम पे होगा तो आप कोई भी फ़ोटो क्लिक कर लेंगे, जैसे कि मान के चलो आपको सेल्फी लेना है, अब अप बटन को क्लिक करेंगे तो आपका ज़ूम होता जाएगा, ठीक है? डाउन बटन को करेंगे तो आपका डाउन होता जाएगा। वापस से एक बार चेक कर लेंगे कि हुआ कि नहीं हुआ, यहाँ पे देख लेंगे, ठीक है? तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा वॉल्यूम एक्शन बटन, ठीक है? तो यहाँ से कर लीजिएगा, बाकी यहाँ पे आपको जाना है, इस पे टैप कर देंगे तो यहाँ से आपका हो जाएगा। जब भी कोई चीज़ फ़ोटो क्लिक करनी है, बस सिर्फ आपको ऐसा टैप करना है, ऑटोमेटिकली आपकी फ़ोटो क्लिक हो जाएगी, कुछ इस तरह से। तो अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।